अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं जी। मैं मोहम्मद शाहद, उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे और आसानियां पैदा फरमाए। डेट है आज 17 सितंबर की और वक्कार भाई का डेरा है हारूनाबाद सिटी, ज़िला बहावलनगर से। वक्कार भाई की वीडियो तकरीबन कोई 15 दिन के बाद लग रही है। 15-17 दिन के बाद ये लोग फ्लड की नज़र हो गए थे इनके इलाके में, जहाँ पर इनका घर है, फार्म था, ये सैलाब की जद में आ गए थे। काफ़ी फंसे रहे हैं और फिर अब दोबारा शुरू किया है। माशाल्लाह नया स्टॉक आया है, नए रेट हैं, बल्कि पहले से भी कम रेट। कोशिश करें कि डेरे पे जाएं। साहिवाल चोलिस्तानी बड़े कद काट की गाय है, बच्चा बड़ा कमाल का है। नीचे 8 किलो दूध दे रही है, 2 टाइम का ठंडा दूध 8 किलो। बाकी दूध आप चेक करें, दूध की गारंटी नहीं हम लोग देते, सारी बात है, इसलिए मैं कहता हूँ कि चेक करें। 8 हुआ या 2 लीटर हुआ आपको पता चल जाएगा। डिमांड सिर्फ 3,70,000 रुपया। 3,70,000 रुपया मकूल डिमांड, मकूल बिल्कुल मुनासिब डिमांड है। वकार भाई कहता है दरिया के इलाके से माल निकालते हैं हम लोग या चोलिस्तान के इलाके से माल निकालते हैं। नुकरा बच्चा है नीचे, बड़ा खूबसूरत बछड़ी है गालबन। गाय थोड़ी सी वीक है लेकिन गाय अच्छी है। 10 किलो दूध दे रही है, 2 टाइम का इस वक्त। कद काट अच्छा है गाय का, मुस्तकबिल में भी आप अच्छा सिमन करवा सकते हैं। बाकी दूध आपको मैं बता रहा हूँ, एक आइडिया बता रहा हूँ, बाकी आप चेक करें। पहले नंबर पे दान देखें, कद काट देखें, बयाना कर दें, फिर आप चुवाइयाँ करें। इस गाय और बच्चे की डिमांड 4,70,000 रुपया। 4,70,000 रुपया डिमांड है। तीसरे नंबर पे गाय आपकी स्क्रीन के ऊपर है, अच्छी गाय है, साहिवाल मिनी है, वैसे भी क्रॉस के अंदर है, हल्का सा क्रॉस है। नीचे चोलिस्तानी बच्चा, बड़ा खूबसूरत, कद भी अच्छा है गाय का। बाकी कद काट दांत, वीडियो कॉल पे तसल्ली करें, वीडियो जूम करके भी देखें, बगैर जूम के भी देखें, वीडियोस मंगवाएं भी। मामला तय करके बयाना करना है 20-30 हज़ार रुपया। उसके बाद चुवाइयाँ करनी है, 2 करें, 3 करें, 4 करें, वो आपका शौक है। दूध की गारंटी नहीं है, दूध है आपके खिलाए पिलाए का, नसीब का, लेकिन मौके पे लाजमी चेक करें। 4,40,000 रुपया इस गाय की डिमांड की है वकार भाई ने। कोशिश करें आपके हारूनाबाद में इनके डेरे पे जाएं, वो सबसे अच्छा तरीका है। बाकी नहीं जा सकते, दूर दराज से हैं, तो फिर सेकंड ऑप्शन होता है कि ऑनलाइन ख़रीदारी करें। ये गाय माशाल्लाह कद काठ अच्छा है, क्रॉस के अंदर है, बिल्कुल नीचे से प्लेन है, ऊपर से कुहान भी ना होने के बराबर है। 4,30,000 रुपया गाय की डिमांड है। गुलाबी स्किन के अंदर गाय खड़ी है और सूने में अभी दिन ले जाए, 10 दिन ले जाए, इतना तकरीबन टाइम निकाल जाएगी। गायें 12-13 के करीब खड़ी हैं वकार भाई के पास। बट्टू डेयरी फार्म के नाम से काम करते हैं। सैलाब आने की वजह से ये लोग डिस्टर्ब हुए हैं, काम नहीं कर सके, सारी बात है। फिर अपने डेरा बदल लिया, जगह चेंज की इन्होंने, अब दोबारा अपनी रूटीन पे पहुंचे हैं, तो अब नॉर्मल है। कोशिश करेंगे मौके पे चले जाएं, नहीं जा सकते तो फिर आप वीडियो कॉल पे अपना मामला तय कर लें। सेकंड, ये लास्ट ऑप्शन पे गाय आपकी स्क्रीन के ऊपर है। 4,30,000 रुपया इसकी डिमांड है। बच्चा इसके नीचे भी देख लें, बच्चे सारी गायों के नीचे आउट क्लास है, नाव जालर वाले हैं, गायें भी अच्छी हैं। बाकी आप वीडियो कॉल पे अपनी तसल्ली करें, बयाना कर लें पहले, और बयाने के बाद फिर चुवाई करनी है। पैसों की गारंटी है, बाकी नुक्स ऐप की भी गारंटी है।